आप देख सकते हो मित्रों, यहाँ पर एक कुत्ता भी आ गया है, शायद किसी के साथ आ गया है वो। देख सकते हो मित्रों, ये कुत्ता आ गया है किसी के साथ, और ये कुत्ता ट्रेन में चढ़ने की कोशिश कर रहा है मित्रों। ये देख सकते हो कुत्ता किसी के साथ आ गया है मित्रों, और ये ट्रेन में चढ़ने की कोशिश कर रहा है, पर ये ट्रेन में नहीं चढ़